किसी ने मुझसे पूछा कि स्वर्ग सच में होता है क्या? मैंने कहा ये तो मुझे भी नहीं पता। पर हाँ, अगर आपको स्वर्ग जैसा अनुभव करना हो ना तो आइएगा कभी इस प्रकृति की गोद में। इन नदियों की कलकलाहट सुनने के लिए, हवा की गुनगुनाहट सुनने के लिए, सुख भरे जीवन का आनंद लेने के लिए। जी हाँ, हमारे उत्तराखंड को स्वयं धरा पे स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ जो सुकून मिलता है ना, फिर किसी स्वर्ग की चाह नहीं होती। यूं ही नहीं इसे देवभूमि कहा जाता है।